नमस्कार दोस्तों, आज अब हम आपके सामने एक डेल की मशीन को लेकर के आए हैं जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं 3050 डेल ऑप्टिकल। तो दोस्तों ये देखिए, आज हम इसको आपको सामने असेंबल करके दिखाएंगे कि कैसे क्या क्या पार्ट होते हैं इसके अंदर, आप लोगों को पूरी जानकारी देंगे। दोस्तों सबसे पहले दोस्तों हम इसका बैक का ये पेज खोल लेते हैं। तो उसको खोलने के बाद में हमारा जो कवर जो है वो ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों कवर ओपन होने के बाद दोस्तों हम देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन मशीन दी हुई डिज़ाइन की हुई है। छोटी सी पोर्टेबल मशीन है दोस्तों, ज़्यादा बड़ी नहीं है। आप देख सकते हैं इसके अंदर ज़्यादा, देखिए यहाँ पर मैं आपको इसके फंक्शन दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा पावर का बटन है, ये हमारा आगे ऑडियो के लिए जैक है, और ये देखिए दोस्तों यहाँ पर हम इनपुट कर सकते हैं ऑडियो को। ये इनपुट के लिए ये दो जैक यहाँ पर यूएसबी के लिए दिए गए हैं दोस्तों, पेन ड्राइव या अदर्स डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा सिस्टम है और डिज़ाइन भी बहुत अच्छा, देख सकते हैं प्यारा डिज़ाइन बना हुआ है कंपनी ने। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके मैकेनिज्म की। तो मैकेनिज्म के अंदर दोस्तों इसके अंदर ये फ़ैन दिया हुआ है यहाँ पर, और ये दोस्तों यहाँ पर प्रोसेसर के लिए हीट सिंक है। और दोस्तों ये देख सकते हैं आप यहाँ पर CMOS बैटरी दी हुई है। दोस्तों ये देखिए इसके अंदर यहाँ पर VGA सॉकेट के लिए अलग से निकाला गया है सर्किट बना करके। तो दोस्तों यहाँ पर ये VGA सॉकेट है, और ये दोस्तों देख सकते हैं RJ45 लैन कनेक्टर हैं। ये 4 पोर्ट जो दोस्तों यहाँ पर USB के लिए दिए गए हैं। और ये दोस्तों देख सकते हैं ये जालियाँ जो यहाँ पर दी हुई हैं, ये दोस्तों जो प्रोसेसर हीट होती है, फैन घूमता है तो उस वहाँ से हीटिंग पास करने के लिए दी गई हैं। और दोस्तों ये जो HDMI पोर्ट है, और ये दोस्तों DVI पोर्ट है। तो दोस्तों ये इसके अडेप्टर चार्जर के लिए पोर्ट है दोस्तों। तो दोस्तों हम आप लोगों को अभी दिखा रहे हैं कि किस तरीके से बहुत बेहतरीन मशीन को डिज़ाइन किया गया है। ये यहाँ पर दोस्तों इसके लिए पावर बटन था, और ये ऑडियो का आउटपुट जो है ये इनपुट जैक है, और 2 USB है दोस्तों। यहाँ पर एक छोटा सा स्विच दिया हुआ दोस्तों, ये हमारा कवर के लिए है, जो हमारा कवर ओपन दिखाता है उसके लिए है दोस्तों। ये फ़ैन दिया हुआ है यहाँ पर दोस्तों, इनबिल्ट इसमें स्पीकर दिया हुआ है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बेहतरीन सिस्टम कंपनी ने बनाने की कोशिश की थी और बनाया है। तो दोस्तों अभी हम इसके अंदर आपको असेंबल करके दिखाएंगे, क्योंकि हमने ये मशीन को कल ही मंगाया है। और दोस्तों अब इसको हम जो अपने हिसाब से डिज़ाइन करेंगे मशीन को। और दोस्तों देखिए हम कैसे डिज़ाइन करते हैं, आप लोगों के सामने हम दिखा रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम प्रोसेसर के जो लॉक हैं, पेच हैं, इनको खोल लेंगे ऐसे। और दोस्तों अभी हम आपके सामने इस मशीन को अपग्रेड करके दिखाएंगे किस तरीके से हम इसको अपग्रेड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस मशीन को मैं अब 6th जनरेशन के अंदर अपग्रेड करने जा रहा हूँ, जो कि i3 6th जनरेशन के अंदर हम इसको अपग्रेड करेंगे दोस्तों। ये देख सकते हैं दोस्तों, हम यहाँ से इसको जैक को निकाल देंगे, ये साथ में जॉइंट है दोस्तों, तो इसको भी हम निकाल देंगे दोनों को। स्पीकर की है दोस्तों। तो दोस्तों दोनों जैक हमने निकाल दिए दोस्तों। इसके अंदर देख सकते हैं दोस्तों 4th जनरेशन पहले लगा हुआ है पेंटियम। तो अभी हम इसको निकाल करके यहाँ पर 6th जनरेशन का जो है प्रोसेसर इसके अंदर ऐड करेंगे। तो दोस्तों उससे पहले हम यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ी सी डस्टिंग है, तो उसको पहले हम साफ़ कर लेंगे ब्रश की मदद से, बाद में हमें ये प्रॉब्लम ना करें। तो इसके लिए हम पहले इसको अच्छी तरह से साफ़ करके दोस्तों क्लीन कर लेंगे। तो दोस्तों अभी हम इसको निकाल दें प्रोसेसर को बाहर। बड़ी सावधानी के साथ दोस्तों प्रोसेसर को बाहर निकालना है। तो दोस्तों हमने प्रोसेसर को बाहर निकाल दिया है। और दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं, अभी हम देखिए हम इसके अंदर बिल्कुल न्यू प्रोसेसर जो है लगाएंगे। आप देख सकते हैं ये हमारा 6th जनरेशन है। अभी हम इस मशीन को 6th जनरेशन के अंदर अपग्रेड करने जा रहे हैं। तो दोस्तों कैसे आप लोग मशीन को 6th जनरेशन के अंदर अपग्रेड कर सकते हैं दोस्तों, तो वही हम लोगों को दिखाएंगे दोस्तों। तो कैसे हम अपग्रेड करेंगे दोस्तों, प्रोसेसर को हम बाहर निकालेंगे। प्रोसेसर देखिए दोस्तों हमारा बाहर आ गया है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात क्या होती है इसके अंदर, प्रोसेसर को लगाते टाइम यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर 2 जो कट बने हुए हैं, इधर भी बना हुआ है देख सकते हैं आप, और एक इधर में है। तो दोस्तों इनको मैच करना ज़रूरी होता है।
इसको मैच करके ऐसे हम रख देंगे इसके अंदर आराम से, बिल्कुल प्यार से। और दोस्तों इसको हम दोबारा से लॉक कर देंगे। और दोस्तों फिर हम इसके अंदर जो है ये देख सकते हैं जियोनिक्स कंपनी का हमने SSD लिया है। तो दोस्तों हम 256 SSD भी इसके अंदर इंस्टॉल कर देंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं। और दोस्तों इसको हम हार्ड डिस्क को हम निकालने के लिए यहाँ पर हम देख सकते हैं यहाँ पर लॉक दिया हुआ है। तो इसको हम लॉक को पहले यहाँ से दबाएंगे और इसको निकाल लेंगे, देख सकते हैं। और दोस्तों ये जो रैम स्लॉट यहाँ पर दिया हुआ है आप देख सकते हैं, ये दोस्तों यहाँ पर रैम स्लॉट है। ये M2.SSD के लिए दिया हुआ है, वाईफाई के लिए भी है सर दोस्तों। यहाँ पर ये वाईफाई लगा सकते हैं इन बिल्ट यहाँ पर। और दोस्तों ये जो हमारा SSD दिया हुआ है M.2 SSD के लिए पोर्ट है, SSD इन बिल्ट लग सकती है दोस्तों इसके अंदर आप लगाना चाहो तो। और दोस्तों ये प्रोसेसर है। और दोस्तों ये हार्ड डिस्क के लिए स्लॉट दिया हुआ है। तो दोस्तों हर एक चीज़ के बारे में हमने आपको डिटेल से बताया है। तो दोस्तों देख सकते हैं हम अब इसके अंदर 8 GB रैम का जो है इंस्टॉल करेंगे। तो दोस्तों 8 GB रैम हम यहाँ पर सिस्टम के अंदर लगा देंगे। और दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर हम SSD को लगा देंगे। दोस्तों यहाँ पर ये देख सकते हैं इसके लॉक के अंदर SSD को अच्छी तरह से हम डाल देंगे। तो ये डालने के बाद दोस्तों हम इसको ऐसे लगा देंगे। तो दोस्तों ये ध्यान से आपको देखना कि ये गलत ना डल जाए। तो हमने ये जो है जैक के अकॉर्डिंग टेढ़ी हो गई थी। तो दोस्तों हम इसको दोबारा से डाल देंगे। और दोस्तों इसको हम SSD को लगाने के बाद में दोस्तों वापसी से लॉक कर देंगे। ये देखिए दोस्तों हमारा अच्छी तरह से लॉक हो गया है। ऐसी को बेस्ट सिस्टम है दोस्तों। लॉक करने के बाद में आप देख सकते हैं बिल्कुल लॉक हो गया दोस्तों। अब हम फैन को हम दोबारा से देख सकते हैं वापस से लगा देंगे। दोस्तों फैन लगाने से पहले दोस्तों हम इसके अंदर हम जो है ये इंजेक्शन होता है, तो इससे हम पहले इसके अंदर पेस्टिंग कर लेंगे थोड़ी सी, क्योंकि दोस्तों ये बाद में प्रोसेसर गर्म हीट होगा तो प्रॉब्लम करेगा, तो हैंग वगैरह की प्रॉब्लम ना आए। तो दोस्तों हम इसके अंदर पेस्ट लगा करके लगा देंगे। दोस्तों हम यहाँ पर हम जैक को दोबारा से लगा लेंगे जो हमने निकाले थे। ये हमारा स्पीकर जैक है दोस्तों, इसको भी हम लगा देंगे। और ये हमारा फैन का जैक हो गया, इसको भी लगा देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हमने जो है 6th जनरेशन मशीन को तैयार कर दिया दोस्तों। आप भी इस तरह से पोर्टेबल 6th जनरेशन मशीन को तैयार कर सकते हैं। ये बहुत ही पोर्टेबल सिस्टम है दोस्तों, इसको आप कहीं पर भी ट्रैवल कर सकते हैं, आसानी से लेके जा सकते हैं। कोई बड़ा वो सिस्टम नहीं है, आप कहीं पर भी आसानी से इधर उधर ट्रैवल कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा हमने जो प्रोसेसर चेंज कर दिया, इस पुराने वाले प्रोसेसर को भी हम दोस्तों यहाँ पर बॉक्स के अंदर जो है डाल देंगे। ये हमने बॉक्स के अंदर डाल दिया दोस्तों। अभी हम इसको रख देंगे दोस्तों। अभी हम इसका दोस्तों वापसी से जो कवर है कवर को लगा देंगे। और दोस्तों हम आपको भी इसका डिस्प्ले आप लोगों को दिखाएंगे चला करके। दोस्तों ये हमारा जो है देख सकते हैं अडेप्टर है जो कि हमने सिम्ट्रॉनिक्स कंपनी का जो है परचेज किया है। तो दोस्तों यहाँ पर हम अडेप्टर भी आप लोगों को दिखा देते हैं। ये देखिए दोस्तों एक बेहतरीन अडेप्टर है। तो दोस्तों यहाँ पर हम ये बिल्कुल पतली पिन का है। तो दोस्तों यहाँ पर हम इसके जैक के अंदर अडेप्टर को भी लगा देंगे और साथ में अब दोस्तों हम पावर केबल के साथ में कनेक्ट करके आप लोगों को डिस्प्ले दिखाते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम पावर केबल को जो है साथ में कनेक्ट कर देंगे इसके, और यहाँ पर हम इसको पावर के अंदर हमने लगा दिया है। यहाँ पर देख सकते हैं लाइट आ गई है दोस्तों। और मशीन को हम यहाँ से ऑन करेंगे।
देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर हमारी मशीन जो है ऑन हो गई है। ऊपर प्रॉपर दिखाई नहीं दे रहा था, तो हम यहाँ पर फिर से बंद कर देंगे। देखिए दोस्तों, हमारा जो डिस्प्ले आ गया है, मशीन हमारी ऑन हो गई है। तो दोस्तों हम कवर को लगा देंगे, आप लोगों को डिस्प्ले दिखाते हैं इसका। और साथ में दोस्तों आपको विंडो भी इसके अंदर। दोस्तों हम अब सिस्टम की ओर बढ़ रहे हैं। तो दोस्तों हमारी मशीन है और यहाँ पर हमारी LCD है। तो दोस्तों हम यहाँ पर इसको चेंज कर देंगे मोड को। और ये देखिए दोस्तों, हम पीछे केबल जो है लगा देंगे। और दोस्तों यहाँ से हम देख सकते हैं हमारा पावर का बटन था। तो दोस्तों यहाँ से हम इस मशीन को ऑन कर देंगे। और देख सकते हैं हमारी मशीन ऑन हो गई है। तो दोस्तों हम आपको अभी डिस्प्ले दिखाएंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा जो है डिस्प्ले आ गया है। और दोस्तों जो है ये हमारा जो है मशीन अब चल गई है दोस्तों। तो हम इसको भी कंटिन्यू कर देंगे दोस्तों। पहले हम इसके अंदर दोस्तों कीबोर्ड को लगाएंगे। तो दोस्तों हम देख सकते हैं अभी हम कीबोर्ड को लगा दिया है, माउस को। और दोस्तों हम यहाँ पर इसको कंटिन्यू कर देंगे। और मशीन हमारी आगे जो है दोस्तों चल गई है। देखिए दोस्तों, हमारा डिस्प्ले जो है आ गया है। तो हमारी मशीन रेडी हो गई दोस्तों। इसके अंदर दोस्तों हम जो है अपना कोई भी विंडो चला सकते हैं, 7, 10, 8, 11। तो दोस्तों ये देखिए, ये जो इसका मॉडल नंबर और ULP आ गया दोस्तों। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग जो है इस सिस्टम को असेंबल कर सकते हैं। विंडो का प्रोसेस आप लोगों को पता है। अगर नहीं पता है तो दोस्तों हम आप लोगों को बता दें कि इसके अंदर USB बूटेबल पेन ड्राइव के थ्रू आप विंडो 10 को इसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। हमारी अदर्स वीडियो के अंदर विंडो को डालना का प्रोसेस बताया गया है। तो दोस्तों वहाँ से वीडियो देख करके भी आप विंडो को इंस्टॉल कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये देख सकते हैं कि एक बेहतरीन मशीन है दोस्तों। तो दोस्तों आप चाहें तो इस मशीन को परचेज कर सकते हैं। एक पोर्टेबल मशीन है। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।